पीछे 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 मेहरबानी। ये लो आजा आजा यार आजा। ये फेंक दो। अच्छा वीडियो बनाने आओ आज। आपने कहा जाना है ठंडी सीट हुई आपकी? सीट है कन्फर्म है? इकॉनमी की टिकट ली थी तो मैंने उनको कहा बिज़नेस में कन्वर्ट करते हैं, बिज़नेस में भी जगह नहीं है। मैंने कहा स्लीपरी में करते हैं, फर्स्ट क्लास में करते हैं, किधर की जगह ही नहीं है। मैंने कहा चलो मुझे जिधर अब जगह मिलती है उधर ही खड़े होते। तो नहीं कहा जाना आपको? मेरा रावलपिंडी में क्रिकेट स्टेडियम फैज़ाबाद के साथ मेरा घर। अच्छा क्रिकेट स्टेडियम है ना रावलपिंडी, उसके साथ घर है मेरा। सुनी क्लब स्टडी कर रहे आप? मैं रेंजर्स में हूँ। इस वक्त हम लाहौर से रावलपिंडी के लिए निकल पड़े हैं। लेकिन गाड़ी निकली जल्दी